टिनिटस कानों में घंटी बजने की सनसनी के रूप में जाना जाता है। बाहर किसी तरह की वास्तविक आवाज़ के न होने पर भी कानों में सीटी बजने की आवाज़ आती है। यह एक अस्थायी समस्या है, परंतु कुछ मामलों में यह आपको लगातार व लंबे समय तक परेशान कर सकती है। यह कोई बीमारी नहीं है, लेकिन यह किसी अन्य बीमारी के होने का संकेत है। इसमें आपकी सुनने की क्षमता कम हो जाती है। यह आपके एक कान या फिर दोनों कानों को भी प्रभावित कर सकती है। यह आवाज़ कई बार इतनी तेज होती है कि आप अपनी वास्तविक आवाज़ पर केंद्रित ही नहीं कर पाते हैं। टिनिटस का कुडोज़ में बहुत ही अच्छा इलाज है। यहाँ पर इसके जितने भी मरीज आए हैं, उन सबको आराम पहुँचा है। अगर आप भी टिनिटस की समस्या से परेशान हैं, तो आप कुडोज़ में आइए और अपनी इस समस्या से निजात पाइए, क्योंकि टिनिटस का इलाज कुडोज़ के डॉक्टर्स के पास ही है।